सो हेलो गाइस, एक झक्कास चीज़ बताओ। वीएन में आपको कोई भी वीडियो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ म्यूजिक प्लस ऑप्शन मिल रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फनी वहाँ पर दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप इसमें से बहुत सारे सुन सकते हो।